तो दोस्तों, आपने कभी नहीं सुने होंगे ऐसे अमेजिंग फैक्ट। लास्ट वाला तो सबसे हटके है। फैक्ट नंबर 1, 2011 विश्व कप में जिस बल्ले से एम एस धोनी ने फाइनल खेला था, वो क्रिकेट इतिहास का सबसे महंगा बल्ला है, जिसे करीब 72 लाख रुपए में बेचा गया था। फैक्ट नंबर 2, वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे ज्यादा बार बोल्ड आउट 68 बार सचिन तेंदुलकर हुए हैं। लास्ट वाला फैक्ट जानने से पहले अगर आप विराट कोहली के फैन हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में किंग जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फैक्ट नंबर 3, कोहली ने मात्र 133 इनिंग में 20 शतक लगा दिए थे। वही सचिन तेंदुलकर को 20 शतक लगाने के लिए 197 इनिंग खेलनी पड़ी थी।